अरे भाई साहब क्या हो रहा है? बहुत ज्यादा खांसी हो रही है क्या? अरे भाई साहब पूछो मत यार, दुनिया भर की हलाना फलकाना दवाई खा ली, पर ये साली बेदर्द खांसी तो जाने का नाम ही नहीं ले रही। बहुत दुख की बात है भाई साहब। मैं एक दवाई बताता हूँ तुम्हें। कौन से भाई साहब? दवाई बहुत लेकिन यार कड़वी होगी बहुत ज्यादा। अरे भाई साहब दवाई कड़वी हो या मीठी हो सब चलेगी, खांसी। एक काम करो ना, तुम मेरी इसकी चुस्की ले लो एक बार। साले भग जा, दे दूंगा नहीं तो। अरे यार एक बार चुस्की तो लेके देखो तुम यार, दवाई तुम्हारी खांसी चली जाएगी यार।